दोस्तों ऐसी मशीनों को तो कोई भी लाखों रुपए में खरीद लेगा। दोस्तों आपको देखने से लग रहा होगा कि इस छोटी सी मशीन को कौन लाखों रुपए में खरीदेगा, लेकिन ये बहुत ही ज्यादा काम की मशीन है। सबसे पहले इस बंदे ने इसके अंदर गैस लगा दिया। इस मशीन में गैस लगाने के बाद ये बंदा जल्दी से इसको खोल देता है। खोल देने के बाद ये इसको जलाने के शेप में लाकर इसको जला देता है। दोस्तों आप देख सकते हैं ये एक गैस चूल्हा है। ये मशीन आपके ट्रेवलिंग में बहुत ज्यादा काम आएगा। अब हम लोग देखेंगे कि कैसे बर्तन बनाया जाता है फैक्ट्री में। सबसे पहले एक लोहा को ले लिया जाता है। लोहा को लेने के बाद कुछ इस तरीके से इस लोहा को दबाया जाता है। जैसे ही मशीन इस लोहा पे प्रेशर बनाती है तो लोहा जल्दी से बर्तन के शेप में बनना तैयार हो जाता है। जैसा आप वीडियो में देखेंगे कि कैसे लोहा बनकर तैयार हो जाता है एकदम बर्तन के शेप में। दोस्तों लोहा पे इतना ज्यादा प्रेशर बनने की वजह से लोहा बर्तन की शेप में बनकर तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं।